अल्लाह के बनाए ऐसे जानवर जो अपने बच्चों की हिफाजत में मास्टरमाइंड हैं। नंबर 1, मगरमच्छ। आप सोचेंगे मगरमच्छ तो बेहद खतरनाक शिकारी होता है, लेकिन जब बात उसके बच्चों की आती है तो वो बेहद नरम दिल बन जाता है। ये अपने अंडे तालाब के किनारे मिट्टी में छुपा देता है ताकि कोई जानवर उन्हें नुकसान न पहुंचा सके। जैसे ही बच्चे अंडों से बाहर आते हैं, मगरमच्छ उन्हें अपने मुंह में रखकर पानी में ले जाता है और पूरे 3 साल तक उनकी देखभाल करता है। नंबर 2, गिलहरी। गिलहरी भी अपने बच्चों की हिफाजत में कमाल की तरकीब लगाती है। सब जानते हैं कि सांप गंध से अपने शिकार को ढूंढ लेता है, लेकिन गिलहरी इसे भी मात दे देती है। वो सबसे पहले सांप की पुरानी उतरी हुई खाल ढूंढती है, फिर उसे चबाकर उसकी गंध को अपने और अपने बच्चों पर रगड़ लेती है। इससे सांप कंफ्यूज हो जाता है कि ये गिलहरी है या कोई दूसरा सांप। बेशक अल्लाह बेहतरीन बनाने वाला